हेलो एंड वेलकम एवरीबॉडी, हम साहिल और स्वागत है आपका मेरी इस यूट्यूब चैनल में। क्या आपका भी माइक्रोफ़ोन जो है जब रिकॉर्ड आप करने लगते हो तो बोया का या किसी और कंपनी का माइक्रोफ़ोन तो वो ऐसी साउंड प्रोड्यूस करता है। तो इसी प्रॉब्लम का मैं आज आपके लिए सल्यूशन लाया हूँ। बोया का जो माइक्रोफ़ोन है या किसी और कंपनी का कुछ अजीब ही साउंड प्रोड्यूस करता है जब रिकॉर्डिंग करने लगते हैं। तो इसकी वजह जो है वो यहाँ पे जो वायर है ये कभी कभार जो अंदर जाती है और फिर जो साउंड इसका जो वायर है अंदर से वो बेंड हो जाता है थोड़ा। तो इसी से जो है ये साउंड प्रोड्यूस करता है। तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसको कैसे ओपन करना है और फिर कैसे इसको अंदर से ठीक करना है। तो पहले आपको यहाँ पे इसको पीछे की तरफ थोड़ा सा खींच के इसे निकालना है बाहर। ये आसानी से निकल जाएगा और फिर आपको जो है इसको ये आप निकाल दो और यहाँ पे फिर आप इसे थोड़ा सा पुश करो आगे की तरफ। और जब आप इसे पुश करोगे आगे की तरफ तो ये फिर खुद ब खुद यहाँ पे ऊपर आ जाएगा। तो फिर आप इसे यहाँ से ठीक कर सकते हो। यहाँ आप देख सकते हो थोड़ा बेंड है माइक्रोफोन में जो है बोया का, इसमें जो वायर से अंदर उनमें थोड़ा बेंड है। आपको इस बेंड को जो है सीधा कर देना है। अगर बेंड है तो आपको सीधा कर देना है, इसी की वजह से जो है वो साउंड प्रोड्यूस हो रही है। तो आपको यहाँ पे इसको थोड़ा सीधा कर देना है और इनको थोड़ा आपस में मिला के रखना है इन दो वायर्स को, और ये आपका जो है फिर ठीक हो जाएगा और ये साउंड प्रोड्यूस नहीं करेगा। फिर आप इसे यहाँ पे फिर अब जब आपका जो माइक्रोफोन है वो ठीक हो गया है, अब इसे आप ये बंद कर सकते हो। और ध्यान रखिए जो ये है आपको इसे थोड़ा अच्छे से बंद करना होगा और जो वो सर्कल वाला होता है वो बाहर आना चाहिए। और फिर आप इसे अच्छी तरह से बंद कीजिए और ये आपका ठीक हो जाएगा। और अभी मैं आपको इसका साउंड भी सुनाऊँगा। अब आप सुन सकते हो कि ये अब कितनी अच्छी क्वालिटी की रिकॉर्डिंग कर रहा है और जो नॉइज़ आ रही थी वो अब गायब हो चुकी है, वो अब नहीं आ रही है। वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।